हाय गाइस, इस वीडियो में आपका बहुत ज़्यादा स्वागत है। दोस्तों, अगर आपके फ़ोन के भी स्पीकर्स में से आवाज़ कम आ रही है तो आपको इसको कैसे फिक्स करना है, लो साउंड इशू को या फिर मफलिंग साउंड को। अगर आपके स्पीकर से आवाज़ फट फट के आ रही है, आपको क्रैकलिंग नॉइस सुनाई दे रही है, या आपको एयरपीस से जब आप कॉल पे बात करते हो तो आपको आवाज़ कम आती है एयरपीस से, सो आप इसी प्रॉब्लम को इस तरीके से फिक्स कर सकते हो। सो आपको मैं बताऊंगा कि कैसे आपको इस चीज़ को फिक्स करना है। स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहले गाइज आपको एक टूथब्रश ले लेना है जो कि आप यूज़ करने के बाद में आपने फेंक दिया है, आपका फेंकने का प्लान है। सो उसके ब्रिसल्स जो है ना वो ठीक ठाक सी कंडीशन में हो, ज़्यादा भी कुछ घिसे हुए ना हो। और आपको दूसरा चाहिए क्या, आपके पास 3 ऑप्शंस हैं। या फिर आप पेट्रोल यूज़ कर सकते हो, या आप एसीटोन जो कि नेल पॉलिश रिमूवर होता है लिक्विड फॉर्म में, वो आप यूज़ कर सकते हो। थर्ड, आप आइसोप्रोपिलीन अल्कोहल यूज़ कर सकते हो, जिसे हम रबिंग अल्कोहल भी बोल देते हैं। आपको करना क्या है, आपको सिंपली ना अपना ब्रश अल्कोहल में डिप करना है। सो जैसे कि आप देख सकते हो, थोड़ा सा स्प्रिंकल कर दो ताकि सारा का सारा अल्कोहल आपके स्पीकर्स वेंट में ना चला जाए। वैसे इससे आपका फ़ोन हर्ट नहीं होगा, लेकिन डिस्प्ले ख़राब हो सकती है कुछ फ़ोन्स की, स्पेशली जिनकी LCD डिस्प्ले है, जैसे कि iPhone 11 या फिर iPhone 8, 7, 6। बाकी जो दूसरे फ़ोन्स हैं जैसे कि 13, 14, 10s, 10s Max या iPhone X, उनकी डिस्प्ले को कुछ नहीं होगा क्योंकि वो OLED पैनल्स हैं। सो आपको करना क्या है, जैसे कि अभी आप स्पीकर वेंट्स देख सकते हो। ओवरऑल वैसे मेरे फ़ोन के क्लीन ही हैं, लेकिन फिर भी मैं आपकी रेफरेंस के लिए बता दूं कि आपको इससे बहुत ज़्यादा फ़र्क दिखने वाला है। और कुछ जल्दबाजी करने की ज़रूरत नहीं है, आपको पूरे अपने 1 से 2 या मैक्सिमम 3-4 मिनट भी दे सकते हो। ये डिपेंड करता है आपको कितनी सेटिस्फेक्शन चाहिए अपने स्पीकर से, राइट। सो अभी जो है ना मेरे वेंट्स, ओवरऑल मेरे फ़ोन के वेंट्स क्लीन है। सो आई वुड से कि मैं ब्रश से ही क्लीन करूँगा। सो जैसे कि आपने देखा कि मैंने इतनी ज़्यादा अल्कोहल यूज़ नहीं की है, सो आपको भी लिमिटेड अमाउंट ही यूज़ करना है, वरना डिस्प्ले में इशू आ सकता है। सो सबसे पहले आपको जो है ना साइड से ब्रिसल्स को, ब्रश को साइड से मूव करना है फ्रॉम लेफ़्ट टू राइट, ताकि वो डीप इनसाइड द वेंट्स जा सकें। इसी तरीके से गाइज आपको टॉप स्पीकर भी अपने फ़ोन का क्लीन करना है, और अपने फुल 3 से 4 मिनट दो एक एक चीज़ को, ताकि आपको बिल्कुल ड्रास्टिक इफ़ेक्ट या ड्रास्टिक डिफरेंस देखने को मिले। और आपको पिछली वीडियोस अगर आप चेक करोगे मेरे चैनल के ऊपर, सो आपको सिर्फ उनके कमेंट सेक्शन में थैंक यू ही देखने को मिलेगा, क्योंकि आई बेट कि इस मेथड से बहुत लोगों के स्पीकर फिक्स हुए हैं। सो आप भी इस मेथड को यूज़ कर सकते हो, और माइक्रोफोन भी क्लीन करो और चार्जिंग जैक भी क्लीन करो। सो इससे आपकी फ़ोन की काइंड ऑफ अ सर्विस हो जाएगी। सो दिस वाज वीडियो। कैसी लगी, डू लेट मी इन द कमेंट सेक्शन। थैंक्स फॉर वॉचिंग, थैंक यू सो मच।